हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं शशांक। स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल इनफाइनाइट मल्स विद शशांक में। दोस्तों लास्ट जो वीडियो अपलोड किया था रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 BS6 के बारे में, आप लोगों ने उसे बहुत प्यार दिया और काफ़ी इंटरेस्टिंग कमेंट्स में कुछ सवाल पूछे गए। तो इस वीडियो में मैं आपके उन्हीं सवालों का जवाब दूंगा, जिसमें सबसे ज़्यादा कॉमन था भाई BS6 रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 का एग्जॉस्ट साउंड सुना देते। मैं इस वीडियो में खास आपकी डिमांड पर मैं लाया हूँ क्लासिक 350 BS6 का एग्जॉस्ट नोट, और साथ ही कवर करेंगे हम उन सवालों को जो आप ही के द्वारा मुझसे पूछे गए हैं। बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले हम कवर करते उन सवालों को जो आप ही ने हम मुझसे पूछे हैं और जिनकी जानकारी मुझे 100% है और जो ऑथेंटिक है, हर लेवल पे बिल्कुल सही है। तो सबसे पहला एक सवाल ले लेते हैं कि ये कितने कलर में है इसमें। तो दोस्तों अभी तक मेरे पास जो जानकारी है केवल 5 कलर में अभी तक आया है, जिसमें स्टील्थ ब्लैक 350, जी हाँ स्टील्थ ब्लैक कंफर्म्ड है और काफ़ी डीलर्स को सप्लाई भी हो रहा है। सिग्नल सैंड स्टॉर्म और स्क्वाड्रन ब्लू भी ये भी जा रहा है। 350 में क्रोम भी इस बार दिया है, तो काफ़ी डीलर्स के पास में क्रोम भी पहुंच रहा है, जो केवल पहले 500 में होता था। और गन मेटल ग्रे, जिसका मैंने आपको लास्ट में रिव्यू दिया। सेकंड क्वेश्चन लेते हैं। भाई आज ही मैंने सिग्नल बुक की है, तो मैं BS6 लेना चाहता हूँ, कब तक डिलीवर हो जाएगी, प्लीज़ रिप्लाई मी। जितनी भी गाड़ियाँ हैं सब डीलरशिप तक अभी ऑलमोस्ट पहुँच चुकी है और इसको 7 जनवरी के लॉन्चिंग के बाद में डिलीवरी देना चालू कर देंगे। और जहाँ तक बात है दूसरे मॉडल्स, दूसरे कलर्स की, जैसे सिग्नल सैंड कलर्स में अभी फ़िलहाल बुकिंग्स ले रहे हैं, तो जैसे ही बुकिंग्स कंफर्म होगी आपको डिलीवरी जल्दी मिल जाएगी। 350 स्टील्थ ब्लैक कब आ रही है? दोस्तों 350 स्टील्थ ब्लैक डीलर्स के पास पहुंचना चालू हो गई है, वो आपको बहुत ही जल्द डिलीवर हो सकती है। 7 जनवरी के बाद जितनी भी डिलीवरीज है वो चालू होगी। क्या BS6 के कारण बाइक का साउंड चेंज हुआ है या वैसा ही है? क्योंकि सब जानते हैं रॉयल एनफील्ड की पहचान उसका साउंड है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही कहा आपने कि रॉयल एनफील्ड की पहचान उसके साउंड्स है। इसलिए दोस्तों BS4 से BS6 के साउंड में, एग्जॉस्ट साउंड में स्पेशली कोई ऐसा आपको नोटिसेबल चेंज नहीं दिखता है। जैसा BS4 का साउंड था वैसा ही BS6 का है। केवल जो चेंजेस हुए हैं वो BS6 नॉर्म्स के तहत हुए हैं, और उसमें भी एमिशन नॉक्स गैसेस का लेवल था, उसको कम करने के लिए जो भी चेंजेस हुए वो हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा वाला अच्छा है, BS4 या BS6? तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि BS4 और BS6 दोनों ही अच्छे हैं, बट अगर आपको अपनी जेब ज़्यादा प्यारी है तो मैं रिकमेंड करूँगा BS4, क्योंकि BS6 में बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स है और हम देख चुके हैं कि जो पहले का 500 था जो कि EFI सिस्टम से लेस था, उसमें भी अगर कभी कुछ प्रॉब्लम आता था तो काफ़ी खर्चा हो जाता था। इनफैक्ट जो इंजेक्टर्स और जो थ्रॉटल बॉडी होते हैं, क्योंकि BS6 में जितने भी सेंसर्स हैं वो सब थ्रॉटल बॉडी पे ही माउंटेड हैं और ECU भी आपका थ्रॉटल बॉडी पे ही है। तो अगर आपका थ्रॉटल बॉडी साइड से कोई मेंटेनेंस निकलता है तो ये मान के चलिए कि कम से कम आपका 1500 रुपये का बिल कहीं नहीं गया। अपडेट्स अबाउट इंटरसेप्टर एंड GT BS6 मॉडल। तो दोस्तों इंटरसेप्टर और GT के BS6 मॉडल्स भी लगभग तैयार हो चुके हैं और वो बुकिंग के बाद आपको डिलीवरी चालू हो जाएगी। BS6 के जितने भी मॉडल्स लॉन्च होंगे वो सब 7 जनवरी के बाद होंगे, और उससे पहले मे बी पॉसिबल जिन डीलर्स के पास स्टॉक में अभी गाड़ियां बची हुई है वो पहले अपना BS4 का स्टॉक खत्म करेंगे, उसके बाद BS6 की डिलीवरी चालू करेंगे। सर दिस इज फाइनल BS6 और इन फ्यूचर एनी अनदर BS6 लॉन्च? आई एम वेटिंग फॉर BS6, कैन आई परचेज द सेम और वेट फॉर अनदर? तो आप अपने लिए यही फाइनल BS6 मॉडल है जो डीलर्स के पास रिटेल के लिए जा रहा है। अगर आप सोच रहे हैं कि इसके अलावा भी कोई और BS6 मॉडल्स आएगा, तो ऐसा नहीं है। ये जो प्रोडक्ट मैंने आपको दिखाया था लास्ट वीडियो में, ये फुल एंड फाइनल है। आप अगर कभी भी डिलीवरी लेंगे तो आपको यही मॉडल आपको डिलीवरी में मिलेगा। भाई हिमालयन BS6 अपडेट प्लीज़। हिमालयन के भी BS6 के अपडेट्स आ चुके हैं। वही 3 कलर्स कंटिन्यू रहेंगे जो पहले से चले आ रहे थे, दैट इज़ ग्रे, ग्रेनाइट, स्नो और स्लीट। फिलहाल जो आपने रेड और वो ब्लू वाले कलर्स देखे थे वो फिलहाल नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों ये थे सवाल जो चुन के निकाले हैं मैंने, जो काफ़ी एक दूसरे से अलग थे और जो काफ़ी कन्फ्यूजन था। प्राइस का एक मैं बताना चाहूँगा कि प्राइस अभी मार्केट में नहीं आया है, बट इट विल बी एक्सपेक्टेड नियर अबाउट
1.8 लैक्स एक्स शोरूम, ये 2,10,000 के आसपास ऑन रोड जा सकता है। तो 1.7 टू 1.8 एक्स शोरूम ये आपको एक्सपेक्टेड प्राइस है। तो दोस्तों ये वो सवाल थे जो आपने मुझसे पूछे थे और मैंने कोशिश की कि आपको पूरी सटीक जानकारी के साथ उसका जवाब दे सकूं। अब लास्ट में चलते हैं जिस सेगमेंट के लिए आप वेट कर रहे थे, जो कि है BS6 का एग्जॉस्ट नोट। तो दोस्तों ये मैंने रिकॉर्ड किया हुआ है खास आपके लिए, तो एंजॉय कीजिए इस BS6 से एग्जॉस्ट नोट को। और साथ ही अगर ये वीडियो में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अगर यूजफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मोर इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मैं आपके लिए ला सकूँ और आपका मेरे पास साथ सपोर्ट बना रहे। टिल देन टेक केयर, जय हिंद।